ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। करो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा ड्राइंग कंप्लीट हो गया है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखो कौन सा। ये हम स्काई को करने के लिए मैं लाइट ब्लू यूज कर रहा हूँ, जो कि ऐसे डार्कली करना है थोड़ा। ओके फ्रेंड्स, एक काम कीजिए, मैं आपको स्काई करके ही मिलता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने स्काई तो कर दिया है, अब बियर की बॉडी को करते हैं। उसकी बॉडी के लिए पहले हम लोग ये वाला यूज करेंगे, जो कि है लाइट ब्राउन, लाइक दिस। ऐसे हम लोग पूरी बियर की बॉडी को कलर करेंगे। डार्कली इस बियर की बॉडी को जल्दी जल्दी कलर कर लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इसकी बॉडी हो गई और इसके हैंड्स और
इसको हम लोग करेंगे और इसकी नोज को हम लोग लाइट ब्राउन कलर से करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कर दिया है लाइट ब्राउन से कलर। तो ये देखिए, अब ये वाले कलर से, लाइट ऑरेंज कलर से हम लोग इसके फेस को करेंगे। इसका फेस हो गया है। अब लाइट ग्रीन कलर से ये ब्रांचेस और लीव्स करेंगे। ब्रांचेस में भी सी लाइट ग्रीन ही होगा। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसका ये कलर कर दिया। अभी हम लोग ब्लैक कलर से ना इसकी जो आईज छुप गई है वो करेंगे। इसकी यहाँ जो आईज छुप गई है, ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ब्लैक कलर से ध्यान से हम इसकी आईज और माउथ को पूरा कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पूरी ड्राइंग अब कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है वो ड्राइंग और ये है वो एनिमल जो फॉक है, जो बहुत धीरे धीरे चल रहा है। और ये पेस्टल से की हुई ड्राइंग है जो आपने वीडियो में देख लिया। ये देखिए, और अब तक के लिए यही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाय।